नमस्कार दोस्तों, आपने 2 टाइप की गाड़ियाँ देखी होंगी जिसमें एक टाइप में तो बम्पर पे ही होती है प्लेट नंबर की जगह प्लेसमेंट और एक गाड़ी वो होती है जिसमें आपको बूट पर प्लेसमेंट मिलती है। तो इसके नुकसान मैं आपको बता देता हूँ कि बूट पर क्या नुकसान होते हैं और बम्पर पर क्या नुकसान होते हैं। तो शुरुआत करते हैं बूट से। तो जब आप अपनी गाड़ी की बूट को खोलते हैं और खोलने के बाद जब उसे आप लगाते हैं तो ऐसी कुछ ठप जैसी आवाज़ आती है जो कि नॉर्मल है। लेकिन अगर यहाँ पर प्लेट नंबर लगी रहेगी तो वो खड़-खड़ करने लग जाती है जब वो ढीली पड़ जाती है। लेकिन ये इसका साइड इफ़ेक्ट है, मतलब नुकसान है। और अगर हम बम्पर की बात करें तो यहाँ पे इसका एक ही नुकसान है कि अगर आप ज़्यादा पानी में जाते हैं तो यहाँ पर ये पत्थर लगने के ज़्यादा चांस होते हैं और आपकी प्लेट नंबर टूट सकती है। तो बस यही इन दोनों के नुकसान थे। तो जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसी वीडियोज़ के लिए।